बच्चों, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो बच्चों आ चुके हम सब यहाँ पे एक साथ, पूरी एवेंजर्स की टीम आ रखी है। ये देखो कलुआ भी आया है। अरे ओए, कलुआ किसको बोल रहा है? अरे भाई भाई मुंह से निकल गई। तो चलो बच्चों देखते हैं यहाँ कौन सी गाड़ियाँ लेकर आया है। बहुत सारे लोग आए हैं, पूरी की पूरी टीम। तो चलो हम सबसे पहले मिलते हैं आयरन मैन से। अरे आयरन मैन भैया। हाँ बाबू बोल। अरे भैया कैसे हो आप? बाबू बहुत बढ़िया। ये ट्रैक्टर कहाँ से लाए? बाबू पंजाब से ली थी। अरे भैया बहुत प्यारी है। और बच्चों देखते हैं यहाँ पे तो हल्क थैनोस। और थैनोस चाचा कैसे हो आप? बहुत अच्छा हूँ बाबू, बस दूर रहिए वरना बहुत मारूंगा। अरे भैया सॉरी, आपसे बात नहीं करूंगा मैं। अच्छी बात है, बात नहीं करेगा तो भी मारूंगा, पीछे हट जाओ वरना। अरे भैया इनसे दूर रहते हैं। अरे भाई कैसे हो बैटमैन? मैं तो मस्त, तू मेरी गाड़ी देख बस। टेनेने। अरे वाह बच्चों, ग्रीन कलर की क्या ही प्यारी कार है। ओए साहब आयरन मैन, दुनिया का रखवाला लैम्बोर्गिनी पे काफी मस्त लग रही है। और बच्चों यहाँ पे कलुआ अपना जेसीबी, अभी 360 डिग्री। कलुआ मत बोल। अरे भैया सॉरी, अब नहीं बोलेंगे। और यहाँ पे बच्चों अपना थ्रॉन, और रेड कलर की मॉन्स्टर ट्रक पे स्पाइडी, ऑरेंज कलर की मॉन्स्टर ट्रक पे, और हल्कू ग्रीन कलर की मॉन्स्टर ट्रक पे। यहाँ पे तभी थ्रॉन बोलता है हम सब भाई हैं, तीनों के तीनों। हाँ भाई लग भी रहे हो एक जैसे। और भाई साहब वो पीछे अटेंडेंस में कौन बैठा है? मैं सबसे अमीर आदमी हूँ, हेलीकॉप्टर। अरे वाह बच्चों, इनके पास तो अपना प्राइवेट जेट है। काफी अमीर आदमी लग रहा है ये बाबू, बहुत पैसा है। वो भाई मोटी चेन, मोटा पैसा वाले आदमी है ये। और बच्चों कैप्टन अमेरिका विथ अपना सीट। अरे कैप्टन अमेरिका भाई। हाँ बाबू कैसे हो? मैं तो बढ़िया, तू बता। मैं भी हूँ बढ़िया भाई। ये आप ट्रक में क्या रखे हो? बाबू सामान पहुंचाने जा रही है। अच्छा अच्छा। और बच्चे आज सुपरमैन अपनी प्यारी सी एक ट्रैक्टर लेके आया है। भाई साहब काफी प्यारी लग रही है। तो बच्चों आप सब देख सकते हैं, आप पूरी टीम आ चुकी है और हमने सभी से मिलवा भी चुका है लगभग। तो बच्चों आप सब एक बार फिर से देख लो एक बार में सभी की गाड़ियाँ। मेरी बुगाटी भी देख बाबू। दिखाया तो थैनोस चाचा, कितनी बार दिखाऊं बुगाटी। चल ठीक है, थैंक यू दिखाने के लिए बाबू। ठीक है भाई, मुझे इनके इरादे ठीक नहीं लगते थैनोस चाचा के। तो चलो बच्चों बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो। और बच्चों आप सब कमेंट में एक बार जरूर बताना किसकी गाड़ी आपको सबसे अच्छी लगी और आप किसको फैन हो। बाय बाय बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक भी, मेरे लिए कमेंट। अरे भाई थ्रोन भाई तो बोल रहा है कमेंट, लेकिन नहीं करना बच्चों क्योंकि हमारे चैनल पर कमेंट ऑफ है, क्योंकि हमारा किड्स चैनल है। बाय बाय बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।